हेलो, गुड मॉर्निंग। ये देखो, हमने ना काढ़े का सामान भिगो लिया है, भिगोने लगे हैं। पहले नीचे हमने 1 चमचा ये मसाले का डाला है, जिसमें जीरा, जमैन और सौंफ, कलौंजी, ये 4 चीज़ें डाली हुई हैं। इसके बाद सामने यहाँ 2 नींबू ये ब्रीक ब्रीक काट के इसमें डाल दिए हैं, और 4 पीस हमने गलोए के डाल दिए हैं। ये वाले, ये देखो, ये गलोए के पीस हैं। और 1 पीस हमने ना ये मलट्ठी का डाल दिया है, ये वाला, ये मलट्ठी है, ये वाला। और इसमें हमने थोड़े से तुलसी के पत्ते डाल दिए हैं। अब मैं इसमें 1 कप पानी डाल दूंगा। ये हम ना सारी रात भीगने के लिए छोड़ देंगे। सुबह उठ के इसको हम 2-3 गिलास और पानी के डाल के इसको उबालेंगे।